अस्सलाम गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। न्यू व्लॉग, न्यू वीडियो। गाइस, आज हम लोग खेलने जा रहे हैं एक्सट्रीम मोटर बाइक्स गेम और दिस इज माय हायाबुसा। लोग देख सकते हैं आप लोग, ये देखें, हेडलाइट भी जला दी, इंडिकेटर्स भी जला दिए, ये ब्रेक लाइट। जिन्होंने गेम नहीं खेला वो ज़रूर ट्राई कीजिए, अच्छा गेम हो। क्या है यार, निकलने का गेट नहीं मिल रहा है, वो ढूंढते हैं। एक मिनट, आई थिंक पूरा रैंप पे चढ़ गया, बाहर निकल गया तो निकल गया। ये रहा ये वाले रैंप से चढ़ना, बस मिल गया, रैंप मिल गया। गेट का पता नहीं गाइस किधर है, रैंप पे से चढ़ जाएंगे कोई। चले आगे, यस बाहर, अच्छा यही रहा गेट यार। पहले पता तो गया, पहले यहीं से आ जाता, खैर तो हम बाहर आ गए। और रूल लेंगे हम कहाँ पे आ गए हैं, तो ये देख सकते हैं हम लोग भाई, मीटर्स वाइज बस पैसे पूरे से। देख रहे हैं आप, इंटीरियर इज बाइक, ये देख सकता हूँ। बर्नआउट चेक करें, चेक है कि नहीं है। देखें गैस, ड्रिफ्टिंग कैसी लगी आप लोगों को ज़रूर बताइएगा।
गली में बाइक आ गई है, बाहर मुड़ते हैं। तो आज आगे चल। चले गाइस, तो अब यहाँ पे हमारा टाइम पूरा हो जाता है, हम यहाँ से वापस चलते हैं। अच्छी बहुत सकती भारी बाइक है यार, जो बात है। जी टकरा गए तो क्या हुआ? पुलिस से बाल बाल बच गया। बाइक गाड़ी दिखाता हूँ हम लोगों को पुलिस की। हायाबुसा है तो फिर स्टंट। चेक गाइस यार, थकना वो। मेरी इस बाइक की पावर आपको दिखाता हूँ। मैं करीब बस स्टैंड के करीब जाऊँगा। आगे वाले बस स्टेशन पे करके दिखाता हूँ यार आपको। खड़ा हुआ आके गिरी है पूरा स्टेशन। बदमाशी अपनी गाइस, दरख्त में लग गया, बहुत बुरा वाला। वापस आ गया, शुक्र है। ओए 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 ओए, वेली मारते हुए हम पहुंच गए इधर। बस एक चीज़ लेनी है यार, दिखाता हूँ हम लोग। यार कौन कौन चाहते हैं मोबाइल गेम के अंदर मल्टीप्लेयर ऑप्शन भी आ जाए, तो आना चाहिए यार इसमें मल्टीप्लेयर ऑप्शन। सब अपनी बाइक तैयार करके लेकर आए फुल। नहीं जा पाएगी इस। जैसा कि मैंने आपको बताया था, मैंने कावासाकी H2R से किया हुआ है। अब हायाबुसा से फर्स्ट टाइम ये वाला कर रहा हूँ। पहुंच गए भाई, कर लिया भाई, कर लिया भाई, गए गए भाई। 3 चेक पॉइंट बाद नहीं हो पाया।
यार गाइस क्या हो रहा है? स्लो मोशन चेक करें कि नहीं। स्लो मोशन में गिर रहा हूँ। ये बहुत फास्ट है आखिर हायाबुसा है। हर एक चेक पॉइंट के बाद गिर रहे हैं यार। खैर चल देखते रहे यार। और अब मेरे स्कूल स्टार्ट हो चुके हैं, इस वजह से मैं बहुत कम वीडियोस डाल रहा हूँ। ये बात भी चलो भाई स्टार्ट हो गया। बन रेस ही नहीं थी समझ हायाबुसा के लिहाज से। मुझे ना बहुत मतलब ना कम गेम पसंद आते, तो उसमें से ये है। इसकी एक वीडियो मैंने पहले भी डाली हुई है। जो लोग पुराने सब्सक्राइबर हैं उन लोगों को पता होगी, और जो नए सब्सक्राइबर हैं वो जाके देख लें अभी भी। जो मैंने ईद वाले दिन डाली थी, बकरा ईद का आई थिंक दिन था, पहला यस, इस दिन मैंने डाली थी। स्टूडियो में अच्छी बाइक गिर जाती है, गर्ल्स अभी भी बहुत गिरी है इसमें। और आप लोगों की फेवरेट बाइक इस मतलब गेम नहीं रियल लाइफ में कौन सी बताइए। मेरी एक हायाबुसा सही है 2020 मॉडल इन रेड और सिल्वर एंड रेड कलर में। हाँ और एक है BMW S1000 RR और एक है BMW S1000 हो गई, हायाबुसा हो गई 2020 मॉडल, और एक वो हो गया। अच्छा ये वाला भी स्टाइल मुझे पसंद है, बट मुझे इसके 2 साइलेंसर अच्छे नहीं लगते यार। साइलेंसर अगर इसका एक और वो करो तो हम अपने हिसाब से भी करवा सकते। ड्रीम बाइक आपके लिए एक कावासाकी H2R है और एक BMW S1000 RR है, और एक ये फिलहाल तो अभी हम 70 चलाते हैं इन रियल लाइफ। इसके अंदर भी है 70 जैसी बाइक यार, वेस्पा भी है। ओह उल्टी बाइक करने का जो सीन है बहुत एक्सक्लूसिव। तो गाइज स्टंट अब बहुत खतरनाक हो रहा है। मेरा मोबाइल थोड़ा सा लैग हो रहा है इस टाइम, पता नहीं क्या यार। तो गाइस पता चल चुका है लैग होने की वजह। मिलते हैं आप लोगों से नए ब्लॉग के अंदर, नई वीडियो के अंदर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।